नमस्कार, स्वागत है आप सभी का आज के इस वीडियो में। क्या आपने कभी सोचा है कि आपके बच्चे के लिए कौन सी खांसी की दवा सुरक्षित है और कौन सी नहीं है? या फिर आप कभी भी मेडिकल पर जाकर बच्चों की खांसी की सिरप लेकर अपने बच्चे को खांसी की दवा दे देते हैं। आज हम बात करेंगे डेक्स्ट्रोमेथोर्फन कफ सिरप के बारे में। डेक्स्ट्रोमेथोर्फन एक ड्रग कंटेंट है जो काफी सारी कफ सिरप्स के अंदर पाया जाता है। आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि डेक्स्ट्रोमेथोर्फन क्या वाकई बच्चों के लिए सुरक्षित है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं डेक्स्ट्रोमेथोर्फन क्या है। डेक्स्ट्रोमेथोर्फन एक खांसी रोकने वाली कफ सप्रेसेंट दवाई है। यह हमारे शरीर के मस्तिष्क में उस हिस्से पर काम करती है जो खांसी को नियंत्रित करता है। इसका इस्तेमाल सूखी या नॉन प्रोडक्टिव कफ के अंदर किया जाता है, यानी कि जब खांसी के साथ बलगम न निकले तो ऐसी खांसी के लिए डेक्स्ट्रोमेथोर्फन का यूज किया जाता है। ये दवा कई तरह के कफ सिरप्स के अंदर मिलती है। इनके अंदर डेक्स्ट्रोमेथोर्फन के अलावा कुछ एंटीहिस्टामिन्स या डीकंजेस्टेंट्स भी हो सकते हैं। अब हम बात करते हैं इस कफ सिरप का बच्चों में कैसे इस्तेमाल किया जाए। बच्चों में इस दवा का इस्तेमाल बहुत ही सावधानी से किया जाना चाहिए। अमेरिकन एकेडमी ऑफ पीडियाट्रिक्स AAP के अनुसार 4 साल से छोटे बच्चों में डेक्स्ट्रोमेथोर्फन कफ सिरप नहीं देनी चाहिए। अगर 4 से 6 साल की उम्र के बच्चों को दी जा रही है तो केवल डॉक्टर की सलाह पर ही दी जाए। अगर 6 साल से ज्यादा उम्र के बच्चों में भी इस दवाई का यूज करना है तो बहुत ज्यादा जरूरी हो तो ही करें और सीमित समय के लिए ही करें। अगर इसे गलत मात्रा में या बिना किसी सलाह के लिया जाए तो इसके गंभीर दुष्परिणाम हो सकते हैं, जैसे बहुत ज्यादा नींद आना या सुस्ती रहना, ड्राउसीनेस, उल्टी या जी मिचलाना, चक्कर आना, बेचैनी या भ्रम जैसी स्थिति हो जाना और बहुत ज्यादा मात्रा में लेने पर सांस की तकलीफ, बेहोशी या रेस्पिरेटरी डिप्रेशन भी हो सकता है। रेस्पिरेटरी डिप्रेशन का मतलब है कि सांस की गतिविधियां रुक जाएं, जिससे व्यक्ति की जान भी जा सकती है। याद रखें, डेक्स्ट्रोमेथोर्फन एक सेंट्रली एक्टिंग ड्रग है, मतलब यह हमारे मस्तिष्क पर कार्य करती है, इसलिए इसकी ज्यादा डोज लेने पर यह जानलेवा हो सकती है। अब हम बात करते हैं कफ सिरप्स का ओवरयूज क्यों किया जाता है। अक्सर माता पिता अपने बच्चों की खांसी को लेकर बहुत ज्यादा परेशान हो जाते हैं और ओवर द काउंटर यानी किसी भी मेडिकल पर जाकर खांसी की कोई भी दवा लेकर अपने बच्चे को दे देते हैं और किसी भी डॉक्टर की सलाह लेना जरूरी नहीं समझते हैं। लेकिन ध्यान देने वाली बात यह है कि 90% बच्चों के अंदर खांसी वायरल इन्फेक्शन के कारण होती है, जो अपने आप 5 से 7 दिन में ठीक हो जाती है। इसलिए हर बार खांसी की दवा देना जरूरी नहीं है। खांसी की दवा की जगह हम कुछ घरेलू उपाय काम में ले सकते हैं, जैसे बच्चे को गुनगुना पानी या सूप पिलाएं, ह्यूमिडिफायर का यूज करें और बच्चे को भाप दें। 1 साल से ऊपर के बच्चों के लिए उन्हें शहद देना भी लाभकारी हो सकता है। सलाइन नेजल ड्रॉप्स का इस्तेमाल करें। बच्चे को पूरी तरह आराम करने दें और उसे पूरी तरह से हाइड्रेटेड रखें, पानी पिलाते रहें। ये सभी तरीके बिना डॉक्टर के सलाह से ली गई कफ सिरप से कहीं ज्यादा सुरक्षित हैं।
अब हम बात करते हैं बच्चों में खांसी के लिए डॉक्टर की सलाह कब लें। अगर बच्चे में खांसी 2 हफ्तों से ज्यादा चल रही है, खांसी के साथ साथ सांस लेने में भी तकलीफ है, तेज बुखार के साथ खांसी हो रही है, या फिर खांसी के साथ खून या बलगम के साथ खून दिखाई दे, तो डॉक्टर की सलाह अवश्य लें। साथ ही डेक्स्ट्रोमेथोर्फन या फिर कोई भी कफ सिरप, किसी भी कंटेंट वाली कफ सिरप बिना डॉक्टर की सलाह के न तो खुद लें और न ही अपने बच्चों को दें। तो याद रखिए दोस्तों, हर खांसी के लिए दवा जरूरी नहीं है। सही डायग्नोसिस, पेशेंस और घर की सिंपल देखभाल ही बच्चों के लिए सबसे अच्छा इलाज साबित हो सकता है। इसी के साथ आज के वीडियो को यहीं खत्म करते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक ध्यान रखिए अपना और अपनों का। स्वस्थ रहिए, हंसते रहिए। धन्यवाद।